यहाँ पे कैटल जो है सारा स्टॉक रेडी होने के बाद यहाँ पे कैटल इस तरीके से प्रिंट होती है और प्रिंट होकर फिर ये रखी जाती है और उसके बाद ये पैकिंग होती है। इसके अलावा हमारे पास काफ़ी सारे कलर ऑप्शन में भी कैटल अवेलेबल है। जैसे यहाँ पे देख सकते हो कि ये रेड कलर में कैटल है और इसमें येलो, वाइट, पिंक, ब्लू और भी कई सारे रेंज हमारे पास मिल जाएंगे। तो कैटल की भी क्वालिटी काफ़ी शानदार है, रेट बहुत अच्छे हैं। तो आप एसएस के अलावा और भी कैटल के लिए हमारे से जुड़ सकते हो। बाकी इसके अलावा भी अपने पास काफ़ी सारे प्रोडक्ट मिल जाएंगे। जैसे कि आप पीछे देख रहे होंगे गीज़र है, इधर आपको सन हीटर, रूम हीटर, ब्लोअर, एग्जॉस्ट, सीलिंग फ़ैन, काफ़ी सारे आइटम अपने पास अवेलेबल है। तो फटाफट से दिए गए नंबर पे कांटेक्ट करो।